अल्हम्दुलिल्लाह, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह, बिलाखिर मौसम बहुत प्यारा हो गया है। जैसे कि मैंने सुबह आपको बताया था कि फजर की नमाज़ पढ़ा करो, बड़ा सुकून मिलता है, अल्लाह से मांगो, अल्लाह देता है। और मौसम भी बताया था बहुत प्यारा है, तो अल्लाह से मांगा था कि अल्लाह या अल्लाह मौसम ठंडा कर दे, या अल्लाह रहम कर दे। तो अल्लाह ताला ने अपनी रहमत बरसा दी है। माशाल्लाह मौसम बहुत प्यारा है और बारिश भी बहुत ज़ोरों तेज़ से हो रही है। और जो जो ये मौसम इंजॉय नहीं कर सका, मैं वीडियो अपलोड कर लूँगा, वो देखकर अंदाज़ा लगा सकता है कि हवाएं कितनी तेज़ चल रही हैं और बारिश कितनी तेज़ हो रही है। वो अगर मैं जूम थोड़ा सा करता हूँ तो ये आप देख सकते हैं झंडा कितनी तेज़ी से हिल रहा है। माशाल्लाह, अल्लाह ताला हम सबको अपने हिफ्ज़ व मान पे रखे, अल्लाह ताला रहमत बरसा के रखे, ताकि हमारी गर्मी के जो महीने हैं खुशगवार गुज़रें। अल्लाह ताला सब पे रहम फरमाए। फ़ी अमानुल्लाह।